नमस्कार, योर हेल्थ डॉक्टर में आपका एक बार फिर से स्वागत करते हैं। यदि आपको भी कफ की समस्या रहती है, हमेशा गले में खराश सी बनी रहती है, तो आज आप इन 5 चीज़ों को खाने से परहेज कर लें। आपकी कफ की समस्या बिल्कुल छूमंतर हो जाएगी। आइए जान लेते हैं विस्तार से। वात और पित्त के साथ शरीर में कफ का संतुलन सही होना जरूरी है। कफ के बढ़ने पर 28 प्रकार के रोग आपको घेर सकते हैं, लेकिन इनसे बचने के लिए आपको ऐसी चीज़ों से बचना चाहिए जो कफ पैदा करती हों या कफ को बढ़ा सकती हों। तो आइए जानते हैं ऐसी कौन सी चीज़ें हैं जिनमें हमें परहेज करना चाहिए, जिनसे हमें कफ ना हो। आइए जानते हैं। पहली चीज़ है वसा युक्त चीज़ें। वसा युक्त चीज़ों का सेवन कफ बढ़ाने का काम करती हैं, इसलिए जितना हो सके इनसे बचने की कोशिश करें जिनमें सबसे ज़्यादा वसा पाया जाता हो। दूसरी चीज़ दूध। दूध भी कफ को बढ़ाता है। अगर आपकी कफ प्राकृतिक है तो आपको दूध का सेवन कम करना चाहिए, या फिर इसका सेवन यदि आपको करना है तो हल्दी के साथ सेवन करें, नहीं तो आपकी कफ की समस्या बनी रहेगी। तीसरी चीज़ है मांस। कफ बढ़ाने पर मांस का सेवन आपके लिए नुकसानदायक हो सकता है, इसलिए कफ होने पर मांस का सेवन करने से बचें, और अगर कफ की तासीर हो तो मांस का सेवन कम से कम करें। अगली चीज़ है मक्खन। मक्खन में वसा बहुत ही ज़्यादा पाया जाता है, इसलिए यह कफ बढ़ाने का काम करता है। कफ की समस्या में मक्खन या मक्खन युक्त चीज़ों का सेवन तो बिल्कुल ही परहेज कर देना चाहिए। अगली चीज़ है पनीर। पनीर से कफ तो बनता ही है, कई लोगों को पाचन संबंधी परेशानी भी हो जाती है, क्योंकि कुछ लोगों को पनीर आसानी से नहीं पचता, इसलिए अति सेवन इसका बिल्कुल ना करें, नहीं तो ये और भी ज़्यादा परेशानी दे सकती है। क्या खाएं आप सबसे पहली जो चीज़ है, सुबह या दिन के भोजन के बाद गुड़ का सेवन बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद होता है। गुड़ की तासीर गर्म होती है। यह कफ को कम करने के साथ ही पाचन क्रिया को भी बहुत बेहतर बनाता है, इसलिए आप गुड़ का सेवन जरूर करें। दूसरी चीज़ है सौंठ। तुलसी, अदरक और शहद जैसी चीज़ों का सेवन कफ को कम करने में बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद होता है, तो आप इनका सेवन भी अपनी रोज़ाना की डाइट में शामिल करें। तो आज हमने आपको बताया कि आखिर कफ की समस्या में हमें कौन सी चीज़ों से परहेज करना चाहिए और किन चीज़ों का सेवन करना चाहिए। तो हमें उम्मीद है कि आज की जानकारी आपको काफ़ी पसंद आई होगी। यदि आज की जानकारी आपको पसंद आई हो तो आप इसको अधिक से अधिक लाइक करें, शेयर करें, और यदि आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो आज ही सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद।